अस्सलाम वालेकुम मौजूद नाजरीन, मैं हूं साहिल सलेमान और आप देख रहे हैं रफ्तार टीवी। नाजरीन, कराची में मानसून बारिशों का आगाज़ हो गया है। आज अलल सुबह से ही बूंदाबांदी और अब कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। महकमा मौसमियात ने पहले ही बता दिया था कि मानसून की बारिशों का पहला स्पेल 12 जुलाई से 16 जुलाई तक मौजूद रह सकता है और 11 जुलाई से 30 जुलाई के दरमियान सिंध भर में 2 से 3 बारिशों के सिस्टम आएंगे, जिसकी वजह से सिंध भर में बारिशें होंगी। जी नाजरीन, महकमे मौसमियात के मुताबिक जुल्हज के शुरू के 10 दिन बारिशों में गुजरेंगे। नाजरीन, बारिशों से मवेशी मंडियाँ और ईद शॉपिंग मुतासर हो सकती है। जी नाजरीन, मानसून की बारिश कराची में शुरू हो चुकी है, जो इस वक्त कराची के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं तेज़ तो कहीं हल्की और लोग लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। अब देखना यह है कि बारिश कब तक चलती है। दुआ है पूरे पाकिस्तान में खैर आफियत वाली बारिश हो। नाजरीन, इस उम्मीद के साथ आपसे इजाज़त लेंगे कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। देखते रहिए रफ्तार टीवी। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए साहिल सलेमान को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका हामी व नासिर हो।